मेरे पास जो गाड़ी का मॉडल है वो है 2016 मॉडल टाटा टियागो एक्सजेट। और एक रिसेंटली कुछ टाइम पहले एक वीडियो डाली थी कि अगर जैसे पुरानी गाड़ियाँ जो पुराने मॉडल थे स्टार्टिंग में, जो 2016 या 17 में, उनमें इंजन नॉइज़ प्रॉब्लम जो थी वो काफ़ी ज़्यादा थी। तो उसे एलिमिनेट करने के लिए टाटा ने जो एक स्टेप उठाया था वो था एयर फिल्टर एससी को चेंज करना, और वो भी कंप्लेंट के तौर पर। अगर कोई कंप्लेंट करवाता है तो ही वो उस एयर फिल्टर असेंबली को चेंज करते हैं। एनीवेज, मुझे ये प्रॉब्लम शुरू में तो थी बट धीरे धीरे ये और इंक्रीज़ होती गई ग्रेजुअली। तो अभी आई थिंक 1.5 साल के करीब हुआ है गाड़ी को। तो प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा, मुझे अंदर बहुत ज़्यादा नॉइस आती थी कैबिन के अंदर, तो मुझे लगता था कि शायद कोई सोल्यूशन नहीं है। बट रिसेंटली जब मुझे पता चला कि हाँ, टाटा जो है वो एयर फिल्टर एससी जो चेंज करी है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो रही है, और फिर मैंने वो एयर फिल्टर असेंबली कंप्लेंट करा कि इसको चेंज कीजिए। तो उन्होंने फिर वो असेंबली चेंज करी, और चेंज करने के बाद जो रिज़ल्ट आया वो काफ़ी फ्रूटफुल रिज़ल्ट था। और मुझे एक्सपेक्ट नहीं था कि हाँ, इतना नॉइस वाइब्रेशन, जो नॉइस प्रॉब्लम है वो ज़्यादा इतना डाउन हो जाएगा। अगर मैं बात करूँ आउट ऑफ 100 तो 70% जो नॉइस है वो काफ़ी हद तक एलिमिनेट हो गई है गाड़ी में से। तो मैं आपको इंजन खोल कर अभी दिखाता हूँ। ओके, तो एग्जैक्टली मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ कि एग्जैक्टली टाटा वालों ने किया क्या। कि ये जो एयर फिल्टर एससी है, एयर फिल्टर असेंबली है, इसको कम्प्लीटली जो है वो उन्होंने चेंज कर दिया। पुरानी वाली असेंबली में क्या प्रॉब्लम था कि ये जो एयर फिल्टर असेंबली में जो नट जो हमारे ये बोल्ट लगे हुए हैं, यहाँ पे आप देख रहे हैं 1 एंड दिस वन इज 2, और ये तीसरा बोल्ट। तो ये 3 बोल्ट यहाँ पे ऑलरेडी पहले वाले मॉडल में जो था वो नहीं थे, पहले वाली जो फिल्टर असेंबली थी उसमें नहीं थे। बट अब इसमें जो है वो ये नट जो है वो दिए जाए। मैंने पुराने वाले असेंबली में देखा था कि ये नट नहीं थे। और जो बाद में जो नई गाड़ियाँ आई, जैसे वीज मॉडल आया है और मॉडल आया आफ्टर 2017 आई थिंक, तो उसके बाद ये ऑलरेडी जो है वो उसमें ऑलरेडी इंस्टॉल्ड दिए जा रहे हैं। बट पुरानी वाली गाड़ियों में ये प्रॉब्लम थी। तो जब ये इंस्टॉल किया और मैं जब उसके बाद मैंने गाड़ी ड्राइव करी तो डेफिनेटली मैं आई कांट बिलीव कि 70% तक जो है वो वॉइस जो है वो इनसाइड कैबिन और बाहर भी जो है वो काफ़ी हद तक जो है वो एलिमिनेट हो गई है। सो थैंक्स फॉर टाटा फॉर दिस। और अच्छा इनिशिएटिव है। अगर किसी को प्रॉब्लम है, कोई पुराना मॉडल है या गाड़ी में नॉइस से रिलेटेड और पता नहीं है, तो प्लीज़ जाके कंप्लेंट कीजिए, और कंप्लेंट बेसिस पर ही इसको चेंज कर रही हैं। ये ऐसा कोई फ़ोन करके नहीं बुला रहे हैं कि ये ऐसे चेंज कराइए। अगर आपको खुद प्रॉब्लम है और अगर आप प्रॉब्लम वहाँ पे कंप्लेंट करवा रहे हैं तो आपको ये चेंज करके दिया जाएगा। सो थैंक यू सो मच गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय बाय। सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए चैनल को, और लाइक कर दीजिए वीडियो को अगर अच्छी लगे ये इन्फो। तो टिल देन बाय बाय।